देखिए, मध्य प्रदेश में मॉनसूनी बारिश का आगाज हो गया है। अगर आप राजधानी भोपाल में हैं और किसी काम से आपको भोपाल जंक्शन यानी कि भोपाल रेलवे स्टेशन जाना है तो संभल जाइए, क्योंकि ये खबर आप ही के लिए है। अगर आप भोपाल रेलवे स्टेशन जाने की तैयारी कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपके सर के ऊपर से झरना बह सकता है। शुरुआत में जो तस्वीर आपने देखी वो तस्वीर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के रेलवे स्टेशन की है, जहां पर ट्रेन की सुविधा के साथ अब यात्रियों को झरने की सुविधा भी मिल रही है। विस्तार से इस रिपोर्ट में बताएंगे जो वीडियो वायरल है उसके पीछे की कहानी क्या है। नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी तक और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा ठाकुर। देखिए, मध्य प्रदेश में बारिश होती है और बारिश होने के साथ साथ व्यवस्थाओं की पोल खुलना शुरू हो जाती है और अब ऐसा ही कुछ मामला राजधानी भोपाल के रेलवे स्टेशन से सामने आया है। भोपाल रेलवे स्टेशन या भोपाल जंक्शन या लोकली जिसे मेन स्टेशन भी कहा जाता है, वहां की तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रही है। ये तस्वीर भोपाल जंक्शन रेलवे स्टेशन के एक प्लेटफॉर्म की है, जहां पर छप्पर फाड़कर पानी गिर रहा है। प्लेटफॉर्म के ऊपर जो टीन का शेड डला हुआ है उसको चीरते हुए पानी की बौछारें प्लेटफॉर्म पर गिरती हुई दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से यात्रियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, प्लेटफॉर्म के पास पटरी पर जो गाड़ियां खड़ी हैं, जो ट्रेन्स खड़ी है, उसके अंदर बैठे यात्रियों को भी इस झरने की सुविधा से असुविधा हो रही है। अब देखिए, मध्य प्रदेश में मानसूनी बारिश का दौर शुरू हो गया है। पूरे मध्य प्रदेश में मानसून एक्टिव दिखाई दे रहा है। कहीं पर सड़कें धंस रही हैं, कहीं पर सड़कें बह जा रही हैं, कहीं पर सड़क पे सुरंग हो जा रहा है। जल भराव, जल जमाव की स्थिति से लोग परेशान थे और अब इसका सीधा असर रेलवे स्टेशन पर भी दिखाई दे रहा है, जहां पर झरना का रूप लेते हुए बारिश दिखाई पड़ रही है। अब ऐसे में सवाल ये है कि रेलवे स्टेशन प्रबंधन में आखिर किसको इसकी जिम्मेदारी सौंपी जाए। आखिर ये किसकी जिम्मेदारी है कि बारिश आने से पहले या मॉनसून की शुरुआत से पहले तमाम व्यवस्थाओं को दुरुस्त किया जाए। इस पूरे मामले पर रेलवे अधिकारी क्या कुछ कह रहे हैं, पहले आप वो सुन लीजिए। ये मामला हमारे संज्ञान में आया था, जिसमें सीओपी से पानी जो है नीचे गिर रहा था और बहुत हैवी रेनफॉल था। इस जो वीडियो हमारे पास पहुंच चुका था और इसके हम जो वैली गटर्स हैं उसको साफ कराने की कार्रवाई की जा रही है और प्री मानसून में भी हम लोग सभी स्टेशंस पर ये कार्रवाई करते हैं। सारे सीओपी इसको चेक कराते हैं और सीओपी चेक कराने के बाद बीच बीच में मानसून में भी अगर जहाँ पानी गिर रहा होता है फिर उसको रिपेयर भी कराते हैं। साथ ही साथ संबंधित विभाग को और अधिकारियों को इसके बारे में हम लोगों ने सूचना कर दी है और वो उसको देख रहे हैं और अगर इसके अंदर कोई अनियमितता मिलती है तो उस पर कार्रवाई भी संबंधित विभाग करेगा। जब बहुत हैवी रेनफॉल हो जाता है तो क्योंकि गटर का साइज़ उतना बड़ा नहीं होता है तो बहुत सी बार प्रॉब्लम में लीकेज में आती है। लेकिन देखिए, राजधानी भोपाल का जो भोपाल जंक्शन रेलवे स्टेशन है उसका हाल ही में नवीनीकरण यानी कि रेनोवेशन हुआ था। उसके बावजूद भी इस तरीके की तस्वीरें आना कई सारे सवाल खड़े कर रही है। इसके अलावा यात्रियों को तो परेशानी का सामना करना ही पड़ रहा है। ये भी आपको बता दें कि पहला मौका नहीं है जब मध्य प्रदेश के रेलवे स्टेशन पर इस तरीके से छप्पर फाड़ बारिश देखने को मिली हो। इससे पहले ऐसी ही तस्वीर जो है वो इटारसी रेलवे स्टेशन से आई थी। जी हाँ, इटारसी जंक्शन, जिसे क्वाड्रिलेटरल भी कहा जाता है, जो एक बहुत महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन है, वहां पर भी इस तरीके से शेड तोड़ते हुए झरना बहता हुआ रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म पर दिखाई दिया था, जिसकी वजह से तमाम यात्रियों को, वेंडर्स को परेशानी का सामना करना पड़ा था। प्रदेश की सरकार या तमाम विभाग कितने भी दावे करें, लेकिन उन दावों की पोल मध्य प्रदेश में हर साल बारिश खोलते हुए दिखाई देती है, लेकिन उसके बावजूद भी प्रशासन कोई सीख लेता हुआ फिलहाल तो दिखाई नहीं दे रहा है। अब भोपाल जंक्शन रेलवे स्टेशन का ये प्लेटफॉर्म और या यूं कहें कि झरना बना हुआ प्लेटफॉर्म जो है उसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। झीलों की नगरी भोपाल को कहा जाता है। ऐसे में सरकाज़म में ही सही, लेकिन सोशल मीडिया पर लोग ये लिख रहे हैं, यूजर्स ये लिख रहे हैं कि झील के साथ साथ अब लोग जो हैं, जितने भी सैलानी हैं, पर्यटक हैं, यात्री हैं, वो भोपाल जंक्शन रेलवे स्टेशन पर झरने का भी लुत्फ उठा सकते हैं। पूरे मामले पर आपकी क्या राय है? आपके क्षेत्र में अगर जल जमाव या भारी बारिश की वजह से किसी भी तरीके की परेशानी का सामना अगर आपको करना पड़ रहा है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताएं और मध्य प्रदेश जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहिए एमपी तक के साथ।